तो ये हमारे दशहरी वैरायटी का जो मैंगो होता है, तो इसकी फ्रूटिंग आप देख सकते हैं। तो ये कुछ इस तरह से, यानी कि ये दशहरी वैरायटी होता है। ये छोटे मैंगो नहीं होते, लेकिन अभी ये गिर रहे हैं तो आपको अंदाज़ा होगा काफ़ी बड़े होंगे। तो इस साइज़ के ही होंगे।